सबसे पहले उल्लू की आंखें हमारी तरह स्फेरिकल यानी कि गोल कंचे जैसी नहीं होती, बल्कि ट्यूबुलर शेप में होती हैं, जिससे उनकी आंखों में ज्यादा लाइट जाती है और रात में भी ब्राइट एंड क्रिस्प दिखाई देता है। और ट्यूबुलर शेप होने की वजह से वो अपनी आंखों को इधर उधर नहीं हिला सकते, बल्कि इन्हें अपनी गर्दन ही हिलानी पड़ती है इधर उधर देखने के लिए। नेक्स्ट काऊ, जैसा कि आप देख सकते हो इन्हें हम इंसानों से बिल्कुल अलग सिर्फ ऑरेंज और रेड कलर में ही दुनिया दिखाई देती है और इन्हें पास की चीजें नॉर्मल से ज्यादा बड़ी दिखती हैं। नेक्स्ट फिश, इनकी आंखें हम इंसानों से भी ज्यादा स्फेरिकल यानी कि गोल और उभरी हुई होती हैं। इनकी आंखों में अल्ट्रावायलेट रिसेप्टर्स भी होते हैं और इन्हें दुनिया कुछ ऐसी दिखती है। वहीं डीप सी फिश अंधेरे में हम इंसानों से भी ज्यादा अच्छे से देख पाती है।